चाला कलोमणी और मूर्ख कववा रतनापुर नामक एक जंगल में कलोमणी रहती थी वो बहुत ही भूकी थी वे अपनी भूक मिटाने के लिए भोजन की तलाश में इधर दर खूमने लगी उसने सारा जंगल छान मारा जब उसे सारे जंगल में भटकने के बाद भी कुछ ना मिला तो वे गर्मी और भूक से परिशान होकर एक पेड के नीचे बैट गई अचानक उसकी नजर उपर गई पेड पर एक कववा बैठा हुआ था उसके मूमे एक रोटी का टुकडा था कववे के मूमे रोटी को देखकर उस भूकी रोटी के मूमे पानी भराया वे कववे से रोटी खिनने के उपाय सोचने लगी उसे अचानक एक उपाय सुझा और तभी उसने कववे को कहा कववा भाईया कववा भाईया तुम बहुत सुन्दर हो तुम्हारे जैसा सुन्दर कोवा पूरे जंगल में नहीं है मैंने तुम्हारी बहुत प्रशंसा सुनी है सुना है तुम गीत बहुत अच्छा गाते हो तुम्हारी सुरीली मधुर अवाज की सभी दिवाने है मैं भी तुम्हारा गीत सुनना चाहते हूं क्या मुझे अपना सुरी लागी इतना ही सुनाओगे कवा अपनी प्रशंसा को सुनकर बहुत खुश हुआ वह लोम्री की मीठी मीठी बातों में आ गया बिना सुचे समझे उसने गाना गाने के लिए मूँ खोल दिया उसने जैसे ही अपना मूँ खोला रोटी का टुकड़ा नीचे गिर गया भूकी लोम्री ने जट से वे टुकड़ा उठाया और वहां से भाग गई यह देख कव अपनी मुर्खता पर पश्टाने लगा लेकिन अप पश्टाने से क्या होना था जट लोम्री ने मूठ कववे की मुर्खता का लाव उठाया और अपना फायदा किया तो कैसी लगी आपको हमारी यह कहानी ऐसे ही और कहानी सुनने थेंगे हमारी चनल को सब्सक्राइब करें और लाइक बेटन दवाना नाम पूले